यदि हम किसी और रिपेयर कराना चाहते हैं, वो हमसे 250 की घड़ी के रिपेयरिंग के ही 50 रुपये ले लेता है। कई बार तो सेल डालने के ही 30 रुपये ले लेता है, और रिपेयरिंग का कई बार 250, 350, 500 रुपये तक की घड़ियों की रिपेयरिंग के वो 100 रुपये, 150 रुपये ले लेता है। आखिर ऐसा क्या होता है कि इतना ज़्यादा पैसे लेते हो हमसे रिपेयरिंग के? भाई वही कॉन्सेप्ट हम आज आपको समझाने वाले हैं, आखिर करता क्या है वो सही। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं बता देता हूँ कि हम इस घड़ी को ओपन करके देखेंगे। ये देखिए, हम इसके पीछे ढक्कन देखते हैं, आखिर इसमें होता क्या। बस इतनी छोटी सी मशीन, 500, 550, 600 रुपये तक की घड़ियों में भी इतनी सी ही मशीन आती है। उनसे ऊपर अपडेट होते हैं तो उनमें डेट वाली मशीन आ जाती है, वो भी इतनी कॉस्टली नहीं होती। उसकी भी हम आगे वीडियो बनाएंगे, पहले इसकी बात कर लेते हैं। भाई इस मशीन को रिपेयर करने के 500, 100 से 150 रुपये ले लिया, जबकि घड़ी 500 रुपये की। क्यों लेता है, क्या सही करता है? भाई पहली बात तो रिपेयरेबल होती ही नहीं है, बिल्कुल भी रिपेयरेबल ये मशीनें नहीं होती। चाइना मेड वाली पूरी प्लास्टिक होती है अंदर से। यदि आप किसी पर सही कराने जाते भी हो घड़ी, तो देखता भैया कितने के लिए, 250 रुपये की, उसको पता होता हाँ 250 के लिए, कितने के लिए, उस हिसाब से 250 घड़ी है तो सामने वाले होगा भैया 60-70 रुपये दे दो रिपेयरिंग के। 500 घड़ी भाई 150 रुपये, वो उस घड़ी को देख के लेता है कि घड़ी कितने की है, अच्छा मॉडल, सामने वाली पार्टी कैसी है, उसको अकॉर्डिंग वो पैसे लेता है आपसे। बाकी उसमें चेंज कुछ नहीं करता, डायरेक्ट मशीन ही चेंज होती है। जो मार्केट है आराम से 45 या 50 रुपये में भी लगाता हूँ, विथ सेल 50 रुपये में। तो भाई ये सारा खेल है, इस बात का ध्यान रखो कि आप सामने वाले को बोली तो भाई चाइना वाली मशीन लगा दो आप, जो मुश्किल 45 रुपये की, 50 रुपये की कोई भी लगा देता है। और आज हम आपको वैसे भी एक बार आपकी संतुष्टि के लिए पूरी मशीन को खोल के दिखाएंगे, आखिर होता क्या, आपको समझ जाएंगे कि रिपेयरेबल है या नहीं, आप कहीं पे लूटे नहीं। पूरी मशीन को देखिए, हम इसको इसके डायल से अलग करेंगे और आपको अंदर से दिखाएंगे कि ये रिपेयरेबल होती है नहीं होती, और आखिर होता क्या है आपको खुद को पता चल जाएगा कि रिपेयरेबल है या नहीं है। ये इसके जॉइंट होते हैं, हमने इसको हटा लिया, कांटों को अलग कर दिया। ये देखिए घड़ी पूरी प्लास्टिक है, टोटल प्लास्टिक। इसको हम अंदर से भी खोलेंगे तो वो भी प्लास्टिक निकलेगी। इसमें रिपेयर क्या करेंगे भाई, ज़्यादा ये मशीनों में कभी रिपेयरेबल नहीं हो जाता। सील चेंज करा लो, सील चेंज नहीं हो रहा तो सामने वाले को बोला भैया मशीन ही चेंज कर दो हमारे, तो वो ज़्यादा 50 रुपये लेगा आपसे। वो कभी भी इन घड़ियों में 10-20 रुपये से ज़्यादा सेल मत डलवाया करो। वो इससे ज़्यादा का सेल डलवा रहे हो तो कोई मतलब नहीं है इसके अंदर। वो क्या पता वो ओरिजिनल डाल भी रहा है नहीं डाल रहा है, घड़ी के औकात देख कर वो 20 रुपये वाला सेल डाल के आपसे 50 रुपये ले ले। ये देखिए हमने इसके सारे जॉइंटों को हटा दिया है, और ये इसका ऊपर का कैप खुल जाएगा। इसको हम अलग करते हैं, ये लो मशीन, ये लो, सब कैप को हटाते ही सब कुछ अलग हो गया इसका, आपको दिख ही रहा होगा सब कुछ। अभी इसको अंदर से और खोलेंगे तो और प्लास्टिक ही प्लास्टिक निकलेगी। भाई देखो सही में रिपेयरेबल है ये। तो इस बारे में आपको जानकारी रखनी चाहिए कि सामने वाला लूट तो नहीं रहा। बताओ क्या था, क्या इसमें रिपेयर होने लायक? भाई क्या रिपेयर होने वाला लायक था? हमारे पास कस्टमर भी आते, भैया रिपेयर कर दो, भाई रिपेयर कर। भाई रिपेयर नहीं होती है भाई, ये 250-500 वाली घड़ियाँ डायरेक्ट मशीन चेंज होती है। ईमानदारी से हम 50 रुपये सामने वाले से लेते हुए सेल, विदाउट सेल 40 रुपये हम मशीन डालने ले। देखो अब क्या निकला इसके अंदर, रिपेयर क्या करेगा सामने वाला बंदा। तो भाई लूटो मत। यदि आपकी 500 रुपये तक की घड़ी, 600-700 रुपये तक की भी घड़ी है ना, लोकल है भाई, दिखने में अच्छी है, क्वालिटी अच्छी है, तो उसमें 45-50 रुपये की, और इसमें एक अपडेट मशीन भी आती है जो 110 रुपये की लगती है, वो भी हम आपको दिखाएंगे, वाली लगवा लो। ओके, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, जिससे सभी को ये जानकारी मिल सके। धन्यवाद।